सो गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू विशाल ब्लॉग। मेरे ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। और सुबह के बज रहे 8, और आज मैं आप सबको ले जाना चाहूँगा अपने इंस्टीट्यूट जहाँ से मैं पर्सनालिटी डेवलपमेंट और इंग्लिश की क्लासेस कर रहा हूँ, और वहाँ से मुझे काफ़ी हेल्प मिली है बिकॉज ट्रेनर काफ़ी सपोर्टिव है और काफ़ी अच्छे हैं, और मेरी इंग्लिश इम्प्रूव करने में काफ़ी हेल्प की है। तो चलिए चलते हैं। So hello everyone, Vishal here, and as you can see I have reached British School of Languages, and if I will tell you frankly, यहाँ का माहौल काफ़ी अच्छा है और काफ़ी फ्रेंडली है, और यहाँ के ट्रेनर्स काफ़ी अच्छे हैं, और यहाँ का माहौल काफ़ी अच्छा है, और टीचर्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे हैं और स्टूडेंट्स को समझते हैं और उनकी प्रॉब्लम को भी समझते हैं, और जो ट्रेनर्स हैं वो काफ़ी सपोर्टिव हैं और क्लासेस काफ़ी अच्छी। सो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर कई तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं, और जो ट्रेनर्स हैं काफ़ी सपोर्टिव हैं। तो चलिए अब मैं मिलाता हूँ अपने ट्रेनर से आपको। ओके, सो हेलो एवरीवन, सो नाउ आई वांट टू इंट्रोड्यूस यू टू नैना मैम, हु इज़ नॉट ओनली वेरी प्रिटी but her nature is also very cool and calm, just like her. So yes, madam. So I want to ask you, ma'am, one thing, that how you tackle the students, those who are having whose basics are not good in English, like who are the new joiners, so how you tackle them? First of all, thank you so much, Vishal, for giving such nice words for me. And yes, when it comes to the students, whose basics are not clear and everything, so the basic thing or the first thing is that I begin analyzing their problem, right? Few people have a problem in pronunciation, right? Just because there are so many people who are from the remote areas, so they have been taught in such a way, because as you know that H, right, yet they spell, right? So I just make sure that the pronunciation is correct. I started from the lyric, and I ask them to write from the reference, translation, and according to the student's need. ये थी हमारी नैना मैम, और अब हम चलते हैं अपनी प्राची मैम के पास जो सेंटर हेड है ब्रिटिश स्कूल ऑफ लर्निंग। सो हेलो एवरीवन, एंड नाउ आई वांट टू इंट्रोड्यूस टू आवर सेंटर हेड प्राची मैम। सो हाय प्राची मैम, हाउ आर यू मैम? सो एक्चुअली मैम, आई जस्ट वांट टू नो दैट सो आई जस्ट वांट टू नो अबाउट द आईएलटीएस, सो हाउ यू प्रिपेयर द स्टूडेंट्स who want to opt the course for the IELTS, and what are the other courses which you provide to the students? Okay. So if we talk about IELTS, right? So may I know, Vishal, what you know about IELTS? Ma'am, I just know about IELTS that it is a exam which students have to give for getting the visa of like America, or maybe like who want to go to the English speaking countries. So they gave the exam for the IELTS. I just know about that. It's a bit clear, but not so. Okay, so I'll explain. You can IELTS the exam kyun dete when you are applying for any other foreign country, right? If you are entering to any other country for study purpose or for the permanent residency like PRs, so आपको IELTS का exam crack करना होता है, right? उसकी preparation हम कराते हैं ताकि वो एग्जाम इसलिए कंडक्ट होता है ताकि आपका लेवल ऑफ इंग्लिश को चेक कर सके। इफ समबडी इज इनवाइटिंग यू इन देयर कंट्री, राइट, तो वो आपका लेवल जानना चाहेंगे कि आप उनके लोगों से बात कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं, आपका एक्सेंट वो आप समझ पाते हैं उनके एक्सेंट को कि नहीं समझ पाते हैं। इस चीज़ों का पूरा ध्यान रखते हुए एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है और उसकी प्रिपरेशन हम कराते हैं। ओके मैम, एंड आई ऑल्सो नोज दैट यू प्रोवाइड द पीआर and like other languages also courses here. So ma'am, like can you please
tell me briefly about like which courses you provide to the students like who want to opt for the like German, French, Chinese. So you provide those courses also? Definitely. We also provide the courses of foreign language as well. देखो जैसे इंग्लिश होती है ठीक है, इंग्लिश में मॉड्यूल्स होते हैं, आईएलटीएस में मॉड्यूल्स होते हैं, राइट, कुछ लेवल्स होते हैं. वैसे ही फॉरेन लैंग्वेज में भी अपने खुद के कुछ लेवल्स होते हैं, जैसे कि आप बेसिक लेवल से हो, राइट, तो हम आपको रिकमेंड करेंगे आप बेसिक से स्टार्ट कर लो. वैसे ही फॉरेन लैंग्वेज में होता है लाइक कुछ लेवल्स होते हैं बेसिक के लिए, लाइक बिगनिंग के लिए A1, A2, B1, B2, C1, C2 आदर लेवल्स जो आपको करने पड़ते हैं किसी भी लैंग्वेज के लिए, चाहे वो जर्मन हो, चाहे वो स्पैनिश हो, चाहे वो फ्रेंच हो. मैम एक क्वेश्चन मैं और आपसे पूछना चाहूँगा कि मैम जैसे आपने देखा है कि और भी इंस्टीट्यूट हैं जो कि मतलब हमें प्रोवाइड जो है करवाते हैं आईएलटीएस का और इंग्लिश और पर्सनालिटी डेवलपमेंट का, तो मैम ब्रिटिश स्कूल ऑफ लैंग्वेज जो है वो कैसे डिफरेंट है, मतलब उन इंस्टीट्यूट से मतलब कैसे डिफरेंट है? सबसे पहले स्टूडेंट की क्वालिटी पे वर्क करेंगे जिस तरह से आप हमारे पास आ रहे हो. दूसरा मेरा ये रहता है मैम एटमोसफियर कैसा रहेगा, क्या हम उसे ऑब्जर्व कर पाएंगे, ऑप्टेन कर पाएंगे, उनके साथ रह पाएंगे इजीली कि नहीं, क्योंकि हर फील्ड का बच्चा आता है हमारे पास, राइट, तो हम उसके पे वर्क करते हैं कि उनको प्रॉपर एक अच्छा इन्वायरमेंट मिल सके, ठीक है, क्योंकि आप 2 घंटा अपना यूटिलाइज करते हो तो 2 घंटे में आप अच्छे से ऑब्जर्व तो कर पाओ ना चीज़ों को. दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप आईएलटीएस का कोर्स ऑप्टेन करते हो या फिर आप स्टडी पर्पज से बाहर जाते हो तो आपका क्वेश्चन था कि बीएसएल बाकियों से अलग क्यों है, क्योंकि देखिए अगर हम इंग्लिश की बात करें पहले तो उसमें ये है कि वहाँ पे आपको रेडीमेड सेंटेंसेस मिल जाएंगे कि अगर आपको नॉर्मल किसी से कम्युनिकेट करना है तो हेलो हाय हाउ आर यू एंड कुछ क्वेश्चंस आपको दे देंगे ताकि आप उसको रट लो और आप बोलना सीख जाओ, ठीक. जो अभी तक की काउंसलिंग में और जो लोग आते हैं वही क्वेश्चंस मैं बता रही हूँ आपको, क्योंकि हम तो जा के नहीं देखते कि क्या डिफरेंस है क्या नहीं है, वो तो आप ही लोग हमें बताते हो, राइट. फिर क्वेश्चन आता है उनका कि हम उनको बेसिक चीज़ें इतनी क्लियर कर देंगे ताकि वो इजीली कम्युनिकेट कर सके, उनका कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे पहले, क्योंकि स्कूल की इंग्लिश से नॉर्मल ये जो हम लैंग्वेज सिखाते हैं वो अलग है, क्योंकि वो अपने सब्जेक्टिव वे में पढ़ी है. यहाँ पे हम आपको सिचुएशन बेस्ड सिखाएंगे ग्रामर कि आप कैसे बात कर सकते हो सिचुएशन के अकॉर्डिंग. बाकी हम आईएलटीएस की बात कर रहे हैं अगर, तो अगर आप हमारे थ्रू स्टडी अब्रॉड का कोर्स करने के लिए आईएलटीएस करते हो तो जो भी फी आप आईएलटीएस के लिए देते हैं चाहे वो 1 मंथ की हो चाहे आपको वो पाक की हो, वो सारा अमाउंट आपको एप्लीकेशन रेज होने के बाद लगने के बाद कॉलेज में वो रिफंड हो जाता है. तो आपने कभी सुना है ये चीज़ कि आप कोई पैसा हमें दे भी रहे हो और वो आपको वापस भी हो जाए? तो वो तो तभी होगा ना जब आप किसी चीज़ को सही तरह से करोगे. अगर हमारा पर्पस ही यही होगा कि हमें पैसा लेना है सिर्फ, तो वो चीज़ें आपको वापस नहीं की जाएंगी. तो वो एक ट्रस्ट फैक्टर होता है, चीज़ें होती हैं. और वो पैसा भी हम आपको वापस क्यों करते हैं मैं बता दूँ, एक क्वेश्चन होगा माइंड में कि इनका फ़ायदा नहीं है तो ये क्यों कर रहे हैं. तो वो इसलिए है ताकि जब आपका एप्लीकेशन रेज होता है कॉलेज में तो वो आपके आईएलटीएस के स्कोर्स भी रिक्वायर्ड होते हैं, तो वहाँ के फाइल होने के बाद कॉलेज से ही हमें इंसेंटिव्स आते हैं, तो हम आपसे कोई अदर चार्जेस इंसेंटिव चार्जेस नहीं लेते, वो भी आपको रिफंड कर देते हैं और उसके लिए भी प्रॉपर मेल करते हैं अपनी साइड से. थैंक यू मैम. जो भी होता है ऑन पेपर होता है. थैंक यू मैम. थैंक यू वेरी मच. सो हाय एवरीवन. सो ये थी हमारी प्राची मैम जो कि सेंटर है ब्रिटिश स्कूल ऑफ लैंग्वेज की. सो ओके मैम, थैंक यू. सो हेलो एवरीवन. जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं पहुंच गया अपने घर और मैं बैठा हूं इस समय अपने एक्वेरियम के पास, और जैसे कि आप देख सकते हैं कि पीछे बड़ी मछली है और वो काफ़ी पुरानी है, काफ़ी टाइम हो गया उसको. तो चलिए फिर मैं आप लोग से अलविदा कहता हूं और लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा. ओके चलिए बाय.